हेलो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम दिवाकर है और आप लोगों का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पर एजुकेशन हब पर। यहाँ पर आप लोगों को बताना चाहते हैं, यहाँ पर गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड और गवर्नमेंट योजनाएं और जैसे कि तमाम तरह की जो वीडियो है बनाई जाती है बच्चों से रिलेटेड। अगर आप इंटरेस्टेड हैं और ई कॉमर्स से रिलेटेड संबंधित जैसे फ्लिपकार्ट, अमेजोन और जियो मार्ट से रिलेटेड जितने भी ऑफर्स होते हैं, लेटेस्ट ऑफर, तो उनके विषय में जानकारी देने की कोशिश की जाती है। तो ये मेरा यूट्यूब चैनल है। अगर आप लोगों से आप मेरे चैनल पर आ चुके हैं तो आप लोगों से निवेदन करेंगे कि आप मेरे वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें, क्योंकि आपके एक एक सब्सक्राइब करने से ना हमें थोड़ा सा मोटिवेशन मिलता है और जिससे हमें और भी अच्छा कंटेंट बनाने के लिए कोशिश करते हैं। ओके, चलो आज की वीडियो में हम बात करते हैं। जो है वीडियो हम जो स्टार्ट करने वाले हैं, इसमें जो CSIR CRRI भर्ती 2025 के विषय में जूनियर सिक्योरिटी असिस्टेंट और जूनियर स्टेनोग्राफर पदों पर जो भर्ती है निकाली गई है। और इसकी महत्वपूर्ण जो तिथि जो रहने वाली है, आवेदन प्रक्रिया 22 मार्च 2025 को शुरू हो गई है ऑलरेडी। ओके, तो आवेदन की जो तिथि है, आवेदन भेजने की अंतिम तिथि 21 अप्रैल 2025 शाम 5 बजे तक की रहेगी, जो कि आज है। माफ़ी चाहूँगा आप लोगों से कि मैं मेरा जो वीडियो है काफ़ी लेट बना रहा हूँ, लेकिन जिस कैंडिडेट तक जिसके पास भी ये वीडियो पहुंच रही है, आज शाम तक ज़रूर जो है ये इसका आवेदन ज़रूर कर दीजिएगा। सीबीटी सीबीटी जो परीक्षा की तिथि जो है मई या जून में जो है आयोजित की जाएगी। आवेदन जो शुल्क रहने वाला है, सामान्य ओबीसी ईडब्ल्यू श्रेणी के लिए जो है आपको 500 रुपये तक का शुल्क पेमेंट करना होगा। SC ST PH महिला उम्मीदवारों के लिए जो है कोई भी इसमें पेमेंट नहीं करना है, इसमें फ्री है। भुगतान माध्यम जो है, जो शुल्क का भुगतान डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड या नेट बैंकिंग से किया जा सकता है। इसमें जो आयु सीमा के लिए बताया गया है, जूनियर सेक्रेटरीट असिस्टेंट्स के लिए जो अधिकतम जो आयु है 28 वर्ष की निर्धारित की गई है। वहीं पर जो है जूनियर स्टेनोग्राफर के लिए अधिकतम आयु जो सीमा है 27 वर्ष तय की गई है। आरक्षित वर्ग की जो छूट है, आरक्षित वर्ग के उम्मीदवारों को आयु सीमा में नियम अनुसार जो है छूट दी जाएगी। कुल 246 पदों की भर्ती की जा रही है, जिसमें JSA और स्टेनोग्राफर दोनों शामिल है। JSA के लिए आवेदन को 12वीं कक्षा पास होना ज़रूरी है और टाइपिंग में दक्षता होनी चाहिए। 2000 इसमें अंग्रेजी में 35 पर वर्ड मिनट या हिंदी में 30 वर्ड पर मिनट होना आपका अनिवार्य है। स्टेनोग्राफर के लिए जो योग्यताएं जो है 12वीं कक्षा पास होनी चाहिए और स्टेनोग्राफी में दक्षता होनी चाहिए। आवेदन की तिथि जैसा कि आप लोगों को बताया गया है 22 मार्च से 21 अप्रैल तक खुली रहेगी, तो आप लोग ज़रूर इसका आवेदन करिएगा। आवेदक को सभी आवश्यक दस्तावेज जैसे कि योग्यता प्रमाण पत्र, पहचान पत्र, फोटो और सिग्नेचर है तो को तैयार करके रखना है। ये सारी डिटेल फॉर्म सबमिट करने से पहले सभी जानकारी अच्छी तरह से आप जांच लें। एक एक कॉलम कोई मिस तो नहीं हुआ है, जो भी जानकारी आपने ऐड की है सही तरीके से है, और सबमिट करें। और उसके बाद इसका एक प्रिंट आउट लेना ना भूलिए, ताकि फ्यूचर रेफरेंस में काम आएगा। CSIR CRRI भर्ती की दी सभी प्रक्रियाओं या नियमों का पालन करके उचित तरीके से आप आवेदन जरूर करें। ओके दोस्तों, आज के वीडियो में इतना ही। अगर आप लोगों को थोड़ा बहुत भी हमारी जो वीडियो है पसंद आती है तो आप वीडियो को ज़रूर लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। ओके, तो आज के दोस्तों वीडियो में इतना ही। नई वीडियो में हम दोबारा से मिलेंगे और भी बेहतर जानकारी के साथ।